नमस्कार मित्रों, आपका फिर से हमारे न्यू चैनल भूतों की कहानियां में आपका हार्दिक स्वागत है। एक गांव था समस्तीपुर। उसमें एक ऐसी जगह थी जहां लोगों का मानना था कि वहां पे भूत रहता है। गांव के लोग रात को उसी जगह से नहीं गुजरते थे जहां भूत की आत्मा रूह घूमती रहती थी। जो लोग भूतों पे भरोसा नहीं करते थे उन्हें भूत की कहानियों से या उस गांव में उस भूत की जगह से डर नहीं लगता था। इस तरह की बातों को वे लोग बस एक भ्रम मानते थे। उसका कहना था कि बस भ्रम फैलाने के लिए ऐसी बताई जाती है ताकि लोगों के अंदर डर बना रहे। गांव में एक आदमी रहता था जिसे इस सब पे विश्वास नहीं था। वह हमेशा इस बात का मजाक उड़ाता था कि भूतों से कुछ नहीं होता। ये गांव वाले भी पागल है। उसने गांव वालों को कहा कि उस जगह पे कोई भूत नहीं रहता है, ये बात मैं साबित कर दूंगा। गांव वालों ने उसकी बात पे भरोसा नहीं किया और उसका मजाक उड़ाते हुए वह से चले गए। उस आदमी ने गांव वालों की बात झूठ साबित करने के लिए रात के समय उस भूतिया जगह पे गया। काफी देर वो वहां रुका रहा पर उसे कोई भूत नहीं दिखाई दिया। काफी समय बीत जाने के बाद वो अपने घर वापस आ गया। अगले दिन उसने ये बात पूरे गांव में फैला दी कि वो आदमी रात के समय उस भूतिया जगह पे गया था पर उसे वहां कोई भूत नहीं दिखाई दिया। पर गांव वालों ने उसका भरोसा नहीं किया। सबका यही कहना था कि ये आदमी झूठ बोल रहा है। पर उस आदमी ने कहा, मेरा भरोसा करो, मैं कल रात उस जगह पे गया था। गांव वालों ने कहा, अच्छा ठीक है, अगर तुम कल उस जगह पे गए थे तो आज रात को भी जा सकते हो। हम उस जगह पे दिन के समय ही एक लाल कपड़ा बांध देंगे और तुम उस कपड़े को रात में ले आना, तब हम तुम्हारी बातों पे भरोसा करेंगे। उस आदमी ने कहा, ठीक है। गांव वाले उस जगह पे जाके कपड़ा बांध आए और सब रात होने का इंतजार करने लगे। जैसे ही रात हुई वो आदमी गांव वालों के सामने ही रात के समय वो कपड़ा लेने चला गया। उस जगह पे पहुंचते ही इधर उधर देखा, उसे कोई भी नहीं दिखाई दिया। जैसे ही वो लाल कपड़े को खोलने की कोशिश कर रहा था तभी उसे डरावनी हंसी सुनाई दी। उसने सोचा कि कोई गांव वाला ही होगा जो उसके साथ मजाक कर रहा है ताकि वो डर के वापस चला जाए। पर वो कपड़ा खोलने में लगा रहा। जैसे ही उसने कपड़ा खोला और घर जाने के लिए पीछे मुड़ा, वैसे ही उसे सामने के पेड़ पे एक लाश लटकती हुई दिखाई दी। वह आदमी लाश को देखकर एकदम से घबरा गया और भागने की कोशिश किया। लेकिन जैसे ही वो दौड़ना चालू किया वैसे ही वो लाश पेड़ से उतरकर उसके सामने खड़ी हो गई। उस लाश का चेहरा इतना डरावना था कि उसे देखते ही वो आदमी पागल हो गया। उसका दिमाग काम करना बंद कर दिया। उस भूत ने उस आदमी का हाथ पकड़ अपने साथ कहीं ले गया। वो आदमी भी बेहोशी की हालत में चुपचाप उस भूत के साथ चला गया। इधर सारे गांव वाले उस आदमी का इंतजार कर रहे थे कि वो आदमी कब उस लाल कपड़े को लेके वापस आए। इंतजार करते करते सुबह हो गई पर वो आदमी नहीं आया। दिन में जब गांव वाले उस जगह पे गए तो वहां ना वो आदमी मिला ना ही वो बंधा हुआ लाल कपड़ा। सारे गांव वाले काफी डर गए और उस दिन के बाद उस आदमी का कोई पता नहीं चला कि वो कहाँ गया। तब से कोई भी रात के समय उस भूतिया जगह पे नहीं जाता था। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो ऐसे ही वीडियो रोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।